दोस्तों, क्या आपको पता है बृहस्पति और शनि ग्रह में बारिश भी होती है। अब आप सोच रहे होंगे, अरे यार इसमें कौन सी बड़ी बात है। पर अगर मैं कहूँ बारिश तो होती है, पर हमारे पृथ्वी की तरह पानी नहीं बरसती बल्कि हीरा बरसते हैं। क्यों, चौंक गए ना? जी हाँ दोस्तों, क्योंकि शनि और बृहस्पति में मीथेन गैस होती है और जब यहाँ पे थंडरस्टॉर्म होता है तो कार्बन मीथेन से अलग हो जाती है और नीचे की तरफ गिरने लगती है। पर इंटेंस प्रेशर की वजह से ये कार्बन हीरो में तब्दील हो जाते हैं।